बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मिस्टर परदेसी। टेक्निकल इन्फो व्लॉग में आपको खुशामदीद। तो जी हमारी जो RAC HVAC की क्लासेस जो है वो दुबई में प्रैक्टिकल की शुरू हो चुकी है। उन्हीं में से एक क्लास जो है आज हम आपको दे रहे हैं, जिसमें आपको स्प्लिट AC जो है ओपन करने के मतलब बताया जाएगा कि ये कैसे ओपन करते हैं। क्यों ना कि अगर आपको इसका नॉलेज ना होगा, इसका इल्म ना होगा, तो आप लोग गैर फितरी तरीके से या किसी भी तरह निकालने की कोशिश करेंगे तो इसके टूटने या डैमेज होने का डर होता है। तो हम लोग जी सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि ये इंसुलेशन इसकी पाइप की हमने काट ली है और इसकी जो इलेक्ट्रिक सप्लाई है वो शट डाउन कर ली है, प्लग इसका निकाल दिया है। अभी इसके जो है इनडोर के हम फ्लेयर जो है गैस पाइपलाइन के वो निकाल रहे हैं। पहले हमने ऊपर जाके आउटडोर की गैस जो थी वो कंप्रेसर में स्टोरेज कर ली थी, तो जो आपको हम बाद में दिखाएंगे कि हमने कैसे स्टोरेज की है। तो अभी इसका फ्लेयर नट ओपन हो रहा है, आप देख सकते हैं ये सेक्शन लाइन जो है इसका हम फ्लेयर नट ओपन कर लिया हमने। तो इसके साथ जो है अभी ये आप देख सकते हैं इनडोर जो है हमारा लगा हुआ पैनासोनिक का, इसको ओपन करेंगे करके इसके अंदर जो सामान लगा हुआ है वो भी आपको बताएंगे क्या क्या है। वैसे तो मैंने सबका क्लासेस में आपको बता दिया था कि इनडोर में क्या लगा है हमारे। तो इसमें जी सामने फ़िल्टर लगे हुए हैं। सबसे पहले फ़िल्टर को रिमूव करेंगे हम लोग। ये फ़िल्टर रिमूव करने के बाद जो है हम लोग इसको ओपन करने के लिए स्क्रू ड्राइवर वगैरह का इस्तेमाल करेंगे। तो इसके नीचे जो सामने देख सकते हैं आपको ये नज़र आ रहा है एयर सेंसर जो है ब्लैक कलर में जो था ये एयर सेंसर था, और ये जो है कॉइल सेंसर है। तो इसको निकालने के लिए आप लोगों ने केबलें वगैरह जो है सेंसर वगैरह जो है एहतियात से निकालने हैं, किसी चीज़ की डैमेज ना हो जाए। सबसे पहले इसकी जो इंडोर के कनेक्शन है वो हम ओपन करेंगे। ये अभी जो है इंडोर के कनेक्शन हमने ओपन करने शुरू किए हैं जी। तो ये स्क्रू की ड्राइवर की मदद से हम लोग इसकी केबल निकालते हैं। आप लोगों से इल्तमास है कि हमारे चैनल को ज़रा गौर से तवज्जो से देखें, ताकि आपको सीखने के लिए कुछ ना कुछ मिल सके, समझ आ सके, अच्छी तरीके से आप सीख सकें। तो ये जी हमने अभी नीचे जो है नीचे वाली ग्रिल का एक पीस निकाल दिया है और सामने लॉक ओपन करके ये वाले इसमें से स्क्रू जो है वो ओपन कर रहे हैं। ये स्क्रू निकालने के बाद जो है टॉप पे इसके जो है बैक साइड पे लॉक होते हैं, उनको रिमूव करना बहुत ज़रूरी होता है। ये नहीं है कि बस आपने फ्रंट से जो है स्क्रू खोले और ऊपर से इसके कवर को उतारना शुरू कर दिया तो डैमेज हो जाएगा। तो चलिए जी, ये जो है नीचे से हमने स्क्रू वगैरह जो है निकाल लिए हैं। अभी जो है ये लॉक वगैरह ओपन करने के लिए ऊपर से ये जो ग्रिल स्टेप दिखा रहे हैं आपको, यहाँ इसके बैक साइड पे जो है बिल्कुल पीछे इसके वो लॉक लगे होते हैं। तो ये हमारा डिस्प्ले पैनल आपको सामने नज़र आ रहा है। ये डिस्प्ले पैनल जो है ये पहले हमने रिमूव किया है, इसके स्क्रू वगैरह खोल के इसको ओपन कर लिया है। इसके बाद जो है हम ऊपर वाले लॉक जो है उसको ओपन करने की कोशिश करेंगे। ठीक है जी, ये आपके सामने जो है कूलिंग कॉइल है, इंडोर कूलिंग कॉइल पैनासोनिक का। ये हमने नीचे से लॉक निकाल के उसको रिमूव किया और ये नीचे जो है ये इसको निकाल रहे हैं। ये पीछे से पाइप जो है ये छुड़ाने के लिए पीछे हमारा एक आदमी है, वो उसको पाइप को ओपन कर रहा है। ये हमारा जो है इंडोर इस तरह ओपन हो गया। अभी इसके पीछे जो है इसके बैक साइड पे जो हमारा स्टैंड है, इसका इंडोर स्टैंड जिसे कहते हैं प्लेट कहते हैं, तो वो जो है वो उसको ओपन करना है। उसमें स्क्रू वगैरह लगे होते हैं। आप लोगों से इल्तमास है कि किसी छेनी या चीज़र या किसी स्क्रू ड्राइवर की मदद से उसको ओपन करने की कोशिश ना करें। इसके लिए प्रॉपर आप जो है स्क्रू ड्राइवर का इस्तेमाल करें और स्क्रू ड्राइवर ही की मदद से स्क्रू वगैरह को ओपन करें। दूसरी सूरत में ये होगा कि इसका कवर जो है वो बेंड हो जाएगा और नेक्स्ट टाइम जब आपने इसको कहीं दूसरी जगह लगाना है तो वो फिट नहीं बैठेगा, क्योंकि बेंड हुआ होगा तो उसके लॉक वगैरह आगे पीछे हो जाएंगे। तो ये हमारा यूनिट जो है ये निकाल के हम लोगों ने नीचे रख दिया है। अभी जो है हम लोग उसके स्टैंड को निकालेंगे। तो जी ये इंडोर स्टैंड के जो है स्क्रू हम लोग ओपन कर रहे हैं। अभी जैसे ही ओपन हो जाएंगे तो आपको इसका बैक साइड का जो स्टैंड होता है वो आपको दिखाएंगे कि इसके लॉक कहाँ पे होते हैं और किस जगह पे होते हैं। ये हमारा ओपन हो गया जी बैक स्टैंड जो है। ये टॉप की तरफ आप देख सकते हैं
दो इसके ऊपर डाउन साइड की तरफ से नीचे की तरफ से दो लॉक होते हैं। तो पहले ऊपर इसको हैंग किया जाता है, इसके ऊपर लटका दिया जाता है। चलिए ये भी आउटडोर जो है हम उसको कनेक्शन जो है ये आउटडोर की केबलें जो है हम लोग डिस्कनेक्ट करते हैं। ये निकालने के बाद फिर इसको निकाल देंगे केबल को, पाइपलाइन जो है। उसके बाद जो है हमारे ये फ्लेयर नट जो है ये इनको पाइपों से अलग किया जाएगा। लाइन जो है इसकी रिमूव करेंगे। तो ये केबलें हमारी जो है इलेक्ट्रिक की हम लोगों ने तो ये हमारी केबल डिस्कनेक्ट हो गई हैं। अभी जो है इसके फ्लेयर नट जो है आपको क्लास में बताया था पाइपों के ये इसको ओपन किया जा रहा है। या फ्लेयर नट को टाइट करना तो उसको दूसरा जो रेंच है उसकी सपोर्ट दी जाती है ताकि इसका बाल जो है डैमेज ना हो सके। इस सूरत में ये होता है कि आप जब जोर लगाएंगे तो ये बेंड होकर और सेक्शन लाइन ओपन होगी। अभी डिस्चार्ज लाइन जो है और वाल भी टूट उसको ओपन कर रहे हैं। ये सेक्शन लाइन ओपन हो चुकी है जी हमारी। ये अभी डिस्चार्ज लाइन ओपन कर रहे हैं। इसका जो है हम लोग फ्लेयर कनेक्टर जो है ये तकरीबन ओपन कर लिया है। ये चलिए जी हमारी ये देखें आप डिस्चार्ज लाइन जो है वो भी अलग हो चुकी है। तो इस तरह हमने जो है ये हमारी जो डिस्चार्ज लाइन है वो भी डिस्कनेक्ट हो गई है और पाइपलाइन हमारी दोनों जो है ऑलरेडी हमने पहले इससे फर्क हो चुकी हैं। जिसके ऊपर हैंग किया हुआ है हमने ऊपर उसके स्क्रू खोल रहे हैं। ये खोल के हमने ये हमारा आउटडोर नीचे आ गया जी। ये हमारा आउटडोर जो है ओपन हो गया है। इसके साथ ही आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे जी। ये इतना सा काम था जो हमने आपको बता दिया। अल्लाह हाफिज़, बहुत बहुत शुक्रिया।